রানীগঞ্জ থানা এলাকার একটি চাঞ্চল্যকর ঘটনা প্রকাশে এসেছে যে টাকা লেনদেনের কেন্দ্র করে গুলি চালানোর অভিযোগ উঠেছে যেখানে নিয়ামতপুরের বিষ্ণুবিহারী শ্যাম মন্দিরের কাছে বাসিন্দা সৌরভ বাউরি তার বন্ধু চন্দন এবং তার সহযোগীদের বিরুদ্ধে খুনের চেষ্টার গুরুতর অভিযোগ করেছেন সৌরভের মতে গতকাল দুপুর দুটোর দিকে সৌরভ চন্দন এবং তার বন্ধুদের রানীগঞ্জে একটি বৈঠকের জন্য ডেকেছিল তারা দুজনে অর্থ স্থানান্তরের ব্যবস্থা চালাচ্ছিল সৌরভ জানিয়েছে যে বৈঠকের সময় সে চন্দন ও তার সহযোগীদের সাথে দেখা করে নিলটু টোটন সামুদ্দিন বেলু ওরফে অমিত দা বাস এবং অন্যান্যরা যারা তার অ্যাকাউন্টে ইতিমধ্যে থাকা দশ লক্ষ টাকা স্থানান্তর করতে এসেছিল কিন্তু কথোপকথনের সময় চন্দন এবং তার সহযোগীদের সৌরভকে আক্রমণ করে সৌরভের অভিযোগ চন্দন তার গালে বন্দুক রেখেছিল এরপর সে গুলি চালিয়ে তার হাত আহত করে এই সময় তার গাড়িও থামানো হয় সৌরভ রানীগঞ্জ থানার ভারপ্রাপ্ত আধিকারিকের কাছে দাবি জানিয়েছে যে তিনি যেন বিষয়টি গুরুত্ব সহকারে নেন এবং চন্দন ও তার সহযোগীদের বিরুদ্ধে অবিলম্বে আইনি ব্যবস্থা নেন পুলিশ বিষয়টি তদন্ত করছে তবে গুলি চালানোর ঘটনাটাই এখনও নিশ্চিত হয়নি उसका बाद वो बोलता है कि नहीं तुम नहीं थे हम ट्रांजेक्शन वगैरह सब दिखा दिए जो है आपका सामने देख लीजिए वो चेक भी किया उसको दिखा भी मेरा दुस्सा ही गलती है फिर भी दिखा क्या होता था ये हुआ था दस ग्यारह करके आज हमको बुलाया कि ठीक है आज थोड़ा हिसाब मिलाना है हम हिसाब मिलाने तो हमको फिर बोला नहीं बोलते तो भरना पड़ेगा तक भरना पड़ेगा ठीक है टाइम दीजिए हम भर देंगे बोला नहीं आज ही भरना पड़ेगा हम आज कहाँ से देखेंगे थोड़ा टाइम दीजिए तब तुमको अरेंज कर रहे थोड़ा देखेगा तुमको फिर भी निकाला तो तुमको मजाक लग रहा है अरे हम कर देंगे तो फोन तो लगाना थी हम कर रहे हैं कौन है वो उसका नाम है चंदन कुमार क्या करता है वो एंड कॉल सेंटर का काम करता का का है कॉल सेंटर क्या करते थे मुझे जोड़ जबस्ती काम कराता था हम नहीं करते थे आपको जोड़ जबस्ती धमकी देगी तेरा मामा बैंक ऑफिस जाता है हम निकलेगा उसको मार देंगे तेरा नाना नानी को चमका के उठा देंगे जोड़ जरती जो हम करने कभी भी नहीं खोजते जोड़ जरस्ती काम करो मेरा साथ करो हम बोलते थे नहीं करेंगे तो मेरा जात पात लेकर बोलता था कई लोग का औका था अभी तुम लोग को दे दे रहे काम तुम लोग का अभी इसको छोटा समझ रहा है दस बीस हजार को तुम लोग काम नहीं मिलता गुम साफ करता है इसका बात बोलता था मेरा हम तुमको दे रहे तो कॉल सेंटर में क्या काम होता था वहाँ पर यहाँ से हैंडल करता था अच्छा और यू से क्लाइंट हैंडल करता था क्या नाम है उसका चंदन कुमार रानीगंज में कहाँ रहता है वो ऑफिस तो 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 काम का ऑफिस तो का नहीं है वहाँ से हैंडल करता है कितना लोग यहाँ पे तो काम कर रहे हैं कितना लोग काम करते हैं मुझे नहीं मुझे जोर जबरदस्ती काम कर रही था ट्रांजैक्शन संभालना होता था मुझे मुझे रिपोर्ट बनाने मुझे रिपोर्ट बनाने को क्या नाम हो आपका मेरा नाम सौरभ